मैं घर में अगर 2 मिनट शांति से बैठ जाऊं तो सबको लगता है मैं फ्री हूं। और घर में फ्री का मतलब होता है अवेलेबल फॉर वर्क। अगर फोन हाथ में लूं तो दिन भर बस फोन नहीं चलाओ तो तबीयत तो ठीक है। रूम में जाओ, अंदर क्या कर रहा है? घर से बाहर जाओ तो कुछ काम नहीं है क्या? मैं कंफ्यूज हो जाता हूँ एग्जैक्टली करूँ क्या। अगर अपने मन से भी काम करूँ तो मम्मी बोलती है रहने दे और खिला देगा। भाई काम करूँ तो प्रॉब्लम, ना करूँ तो प्रॉब्लम। मैं घर में इंसान कम, पब्लिक प्रॉपर्टीज ज्यादा हूँ। बाय।